أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل سورة المائدة آيات نمبر 77 اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس سے پہلے کی آیات میں عیسیٰ علیہ السلام کی نبوت کا تذکرہ کیا اور ان کی قوم کے لوگوں نے عیسیٰ علیہ السلام کو کس طرح سے نبوت کے مقام سے اٹھا کر انہیں الوہیت کے مقام پر پہنچایا، حالانکہ عیسیٰ علیہ السلام ساری زندگی لوگوں سے یہ کہا کرتے تھے کہ اللہ کی عبادت کرو، ربی و ربکم، وہی میرا اور تمہارا رب ہے، میں کسی کا رب نہیں ہوں، میں کسی کا معبود نہیں ہوں، جو ہم سب کا معبود ہے وہ اللہ رب العالمین ہے۔ لیکن لوگوں نے ان کی محبت میں، ان کے احترام میں اتنا غلو کیا، اتنا حد سے تجاوز کر گئے کہ پھر عیسیٰ علیہ السلام کو کبھی کہا انما المسیح، کبھی کہا کہ لقد کفر الذین قالوا ان اللہ هو المسیح ابن مریم، ان اللہ هو المسیح ابن مریم، کہ اللہ تبارک و تعالی ہی عیسیٰ بن مریم ہیں، اور کبھی کہا ان اللہ ثالث ثلاثہ، اللہ تبارک و تعالی تین میں کا تیسرا ہے، تو اور دو کون ہیں؟ تو عیسیٰ علیہ السلام اور مریم علیہ السلام۔ تو عیسائیوں کے بعض فرقوں نے عیسیٰ علیہ السلام کو بھی خدا مانا، ان کی والدہ مریم علیہ السلام کو بھی خدا مانا، اور ساتھ میں اللہ تبارک و تعالی کو بھی خدا مانتے تھے۔ اور ایک فرقہ ایسا تھا اس میں جو یہ سمجھتا تھا کہ کائنات میں جس کو اللہ سمجھا جاتا ہے، جس کو سب معبود مانتے ہیں، وہ حقیقت میں عیسیٰ علیہ السلام ہی ہیں۔ جو اللہ ساتویں آسمان پر عرش پر تھا، وہی اللہ فلسطین میں عیسیٰ کی شکل میں نازل ہو گیا، تو وہ عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں کہتے تھے یہی اللہ ہے۔ اور بعض لوگوں نے تو کہا کہ وقالت النصارى مسیح ابن اللہ، بعض عیسائیوں نے، ان کے فرقوں میں سے بعض فرقوں نے یہ کہا کہ عیسیٰ علیہ السلام یہ اللہ نہیں ہے، یہ اللہ کے بیٹے ہیں، اللہ کے بیٹے ہیں، کیونکہ وہ جانتے تھے کہ عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ مریم ہیں، ان کے والد کون ہیں؟ ان کے والد کوئی نہیں ہے، مریم علیہ السلام کے پیٹ سے وہ پیدا ہوئے، ماں کے پیٹ سے پیدا ہوئے بغیر باپ کے۔ تو وہ یہ عقیدہ رکھتے تھے کہ عیسیٰ علیہ السلام کے والد اللہ ہیں، اس طرح سے عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں، تو وہ اللہ کے بیٹے ان کو مانتے تھے۔ اسی طرح سے یہود، وقالت الیہود عزیر ابن اللہ، یہود عزیر علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا مانتے تھے، اور پھر کبھی کہتے تھے نحن ابناء اللہ واحباؤ، ہم جتنے بھی یہود ہیں ہم سب یہودی اللہ کے بیٹے ہیں۔ اللہ کے جو بیٹے دنیا کے اندر ہیں وہ کون ہیں؟ تو کہتے تھے یہود ہیں، نحن ابناء اللہ، ہم سب اللہ کے بیٹے ہیں، واحباؤہ، اور ہم اللہ تعالیٰ کے محبوب ہیں، اللہ ہم سے محبت کرتا ہے،
अल्लाह के बेटे हैं, इसीलिए अल्लाह के बेटे और महबूब होने का हक जताते हुए यकीदा रखते हैं कि सारी कायनात ये हमारी है। कायनात किसने पैदा किया? अल्लाह तबारक व तआला ने। तो फिर हम जो अल्लाह के बेटे हैं तो बाप के बाद कायनात का वारिस कौन होगा? बेटे। इसका मतलब यह हुआ कि यहूद सारी दुनिया के वारिस हैं, अल्लाह ने बनाया और ये उनके बेटे हैं, लिहाजा अब इस दुनिया पर बेटों का हक है। इसलिए वो यकीदा रखते हैं कि अगर हम किसी की ज़मीन छीन लेते हैं, किसी की ज़मीन पर कब्ज़ा भी कर लेते हैं तो ये गुनाह नहीं है, ये गुनाह नहीं है, क्योंकि वो तो हमारा है, हमारे बाप का है, हमने अपने बाप का माल माल अपने बाप की ज़मीन हासिल कर लिया तो हमने हमारा हक लिया है। तो इस तरह से यहूद का ये अकीदा है और फ़लस्तीन की सरजमीन पर जब वो कब्ज़ा करते हैं तो उनका ये भी अकीदा रहता है कि हम फ़लस्तीनियों पर ज़ुल्म नहीं कर रहे हैं। दुनिया कहती है कि हम ज़ालिम हैं, लेकिन हम ये समझते हैं कि हम ज़ालिम नहीं हैं, हमने ज़ुल्म नहीं किया और हमने किसी की ज़मीन छीनी नहीं है। हमारे बाप की ज़मीन पर दूसरे लोग काबिज थे, लिहाजा हम उस बाप के बेटे हैं तो हमने अपने बाप की ज़मीन हासिल कर ली। भला दुनिया में कौन अपने बाप की ज़मीन हासिल करना नहीं चाहता? और क्या बाप की ज़मीन हासिल करना जुल्म है? ये कब्ज़ा है। इस तरह से उनका यह अकीदा है। तो दुनिया में जो कौमें पैदा होती हैं वो अपने आप को या अपने नबी को अपने मकाम से बढ़ाकर बताने की कोशिश करती है। तो ईसा अलैहिस्सलाम की कौम का भी वही हाल हुआ कि उन्होंने अपने नबी को उनके मकाम से बढ़ा दिया। तब अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, कुल या अहलल किताबी ला तगलू फी दीनिकुम, ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप कह दीजिए ऐ अहले किताब, आप अपने दीन में गुलू मत कीजिए। ला तगलू फी दीनिकुम, आप अपने दीन में गुलू न कीजिए। दीन में गुलू करना, गुलू किसको कहा जाता है? गुलू कहते हैं किसी चीज़ का जो मकाम है उसको उस मकाम से बुलंद करना, जिस चीज़ का जो मकाम है उसको उस मकाम से बुलंद करना, यह है गुलू। और जिसको जिस मकाम के लिए पैदा किया गया है तो हकीकत यह है कि वो उसी मकाम के लिए मुनासिब है। यानी कोई इंसान अगर बाप है तो वो बाप है, जो बेटा है वो बेटा है। अगर बेटे को बाप कह दिया जाए और इस बाप को बेटा बना दिया जाए, ये बेटा उस बाप का कभी बाप नहीं हो सकता, वो हमेशा उसका बेटा ही रहेगा, उसको वही मकाम मिला है। ये 70 साल का भी हो जाए तो उस आदमी का वो बेटा ही माना जाएगा, उसको उसके मकाम पर नहीं लाया जा सकता। जब भी पूछा जाए ये कौन है तो कहेगा ये बाप है, बाप जन्नत का दरवाज़ा है। कौन है बाप? मैं नहीं, वो जिससे मैं पैदा हुआ। तो इस तरह से जिसका जो मकाम है उसको उसके मकाम पर रखना ये इंसाफ है। अगर उससे उसको बढ़ा दिया जाए तारीफ़ करने के लिए, बुराई करने के लिए नहीं, उससे मोहब्बत में, उसके एहतराम में, उसकी इज्जत में और दुनिया में उसका मकाम ऊंचा करने के लिए। अब किसी आदमी कहीं जलसे में चले जाएं और निज़ामत करने वाले, इंकरिंग करने वाले लोग अगर कह दे कि हमारे मुकर्रर साहब ये माशाल्लाह बहुत बड़े साइंसदान हैं, ये बहुत बड़े डॉक्टर हैं, लोग कहेंगे माशाल्लाह कितनी अच्छी बात है, एक आदमी डॉक्टर भी है साइंसदान भी है, हमारे सामने तकरीर करने के लिए आया है। पता चला वो तो कुछ भी नहीं है, वो तो बस ऐसे ही एक स्पीकर है, मामूली सा स्पीकर है, ना डॉक्टर है ना साइंसदान है। तो क्यों उन्होंने ऐसा कहा? ताकि स्पीकर की तारीफ हो,
जमघटा हो और लोगों पर उसका रौब हो, लोग उसकी तारीफ के तारीफ सुन के जमा हो और उसकी बात को समझें, उसकी बात को सुने। तो लोगों की लोगों को उसकी बात सुनाने के लिए इस तरह झूठ बोलने की ज़रूरत है? उसका जो मकाम है, इसकी डिग्री क्या है, वही बता दिया जाए, इतना काफ़ी है। खामखा नई नई डिग्रियाँ उसके सर पर लाद दी जाएँ कि ये फना है, ये फना, हालांकि वो कुछ भी नहीं है। इसको कहते हैं गुलू करना। अब कोई पूछे आपने ऐसे क्यों कहा, हमसे उनको उनसे बड़ी मोहब्बत है, दुनिया के बड़े बड़े डॉक्टर इसके सामने फेल हैं, बड़े बड़े साइंसदानों से बेहतरीन बातें ये बोलते हैं, तो ये साइंसदान हैं फिर? बड़े बड़े डॉक्टरों से अच्छी बातें, हिकमत की बातें ये बताते हैं, तो ये फिर डॉक्टर हैं? नहीं, वो जो हैं वही बताना है। बात चीज़ों में हो सकता है उनकी बातें अच्छी हों दूसरे के मुकाबले में, लेकिन उनका जो मकाम है, जो ओहदा है, जो मनसब है, वही बता दिया जाए, यही बेहतर है। तो अल्लाह फरमाते हैं, या अहलल किताबी ला तगलू फी दीनकुम, आप दीन में गुलू मत करो। अब दीन में गुलू क्या किया था उन्होंने, इससे पहले की आयात में जो गुजर चुका कि किसी ने कहा कि ईसा अल्लाह है, किसी ने कहा ईसा अल्लाह के साथ शरीक हैं, एक माबूद अल्लाह है, दूसरे माबूद मरियम है, तीसरे ईसा हैं, और किसी ने कहा ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के बेटे हैं, जबकि ईसा अलैहिस्सलाम एक नबी थे। मल मसीह इब्न मरियम इल्ला रसूल कद खलत मिन कबल रसूल, ईसा अलैहिस्सलाम सिर्फ एक रसूल हैं, जैसे इससे पहले बहुत से रसूल गुजर गए, ऐसे ही ये भी एक रसूल हैं। रसूल कासिद को कहते हैं, अल्लाह तबारक व तआला के पैगंबर को कहते हैं। अल्लाह तबारक व तआला कायनात के इंसानों की हिदायत के लिए आसमान से जो पैगाम भेजता है, वो किसी एक इंसान के पास, उसके लिए किसी एक इंसान का इंतखाब किया जाता है, और उसी इंसान को कहा जाता है नबी, उसी को कहा जाता है रसूल। अल्लाह ताला उस पर वही नाजिल करता है, उसको वो पैगाम देता है, और वो नबी, वो रसूल, वो पैगाम दुनिया के लोगों में फैला देते हैं, आम कर देते हैं। तो ईसा अलैहिस्सलाम बस इतने ही हैं, और ये मरियम के बेटे हैं, ये अल्लाह के बेटे नहीं हैं, मरियम अलैहिस्सलाम के बेटे हैं। अब अगर कोई पूछे इनका बाप कहाँ है, तो इनके बाप ना होने से अगर इसको इनको अल्लाह का बेटा करार दिया जाए, तो आदम अलैहिस्सलाम के बाप कहाँ हैं, तो क्या वो भी अल्लाह के बेटे हो गए? हव्वा अलैहिस्सलाम कहाँ हैं, उनके बाप कहाँ हैं, क्या वो भी अल्लाह के बेटे हो गए? आदम तो बगैर माँ और बगैर बाप के पैदा हुए, अगर उनको कहा जाए कि ये इनके बाप अल्लाह हैं, तो उनकी माँ कौन है? तो ये अल्लाह तबारक व तआला ने कुन फयकुन, कुन फयकुन, अल्लाह तबारक व तआला ने अपने उस हुक्म से इनको पैदा फरमा दिया। अल्लाह ने हुक्म से पैदा फरमाया। अल्लाह ताला किसी चीज़ को पैदा करना चाहता है तो कहता है कुन, हो जा, तो हो जाता है। इधर अरादा शैअन अन यकूल लहू कुन फयकुन। तो इस तरह से ईसा अलैहिस्सलाम के मानने वालों ने गुलू किया। तो अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं, दीन में गुलू मत करो। ला तगलू फी दीनकुम गैर अल्हक, ना हक अपने दीन में गुलू मत करो। वला तत्तबिऊ अहवा कौमिन कद ज़ल्लू मिन कबल, और ऐसी कौम की ख्वाहिशात की पैरवी न करो जो इससे पहले गुमराह हो गए। ऐसी कौम के पीछे ना चलो जो इससे पहले गुमराह हो गए। आपको अगर किसी कौम की पैरवी करना हो तो ऐसे कौम की पैरवी करो जो नेक थे। आपको अगर किसी को आइडियल बनाना हो तो नेक लोगों को आइडियल बनाओ, बुरों को आइडियल क्यों बनाते हो? बुरे इंसानों को अपना आइडियल क्यों समझते हो? उनकी पैरवी मत करो। लततबिउ अहवा कौमिन कद ज़ल्लू मिन कबल व अज़ल्लू कसीरा, और जिन्होंने जो खुद भी गुमराह हो गए और बहुत से लोगों को उन्होंने गुमराह कर दिया। बज़ल्लू बज़ल्लू अन सवा इस सबील, और सीधे रास्ते से भटक गए। जाहिर सी बात है जो इंसान गुमराह होगा, गुमराह करेगा, तो आहिस्ता आहिस्ता वो सीधे रास्ते से भटक जाएगा। सीधा रास्ता यानी दीन का रास्ता, और भटकते भटकते इतना भटक जाएगा कि फिर उस रास्ते पर भी वो नहीं मिलेगा। तो अल्लाह तबारक व तआला ने फिर यहाँ
गुलू को दीन से भटकने का जरिया बनाया कि जो इंसान दीन में गुलू करता है वो दीन से भटकता है। अब यही चीज़ उम्मत मुहम्मदिया के लिए भी है, इसलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दीन में गुलू करने से मना फरमाया। आप फरमाते इय्याकुम वल गुलू फिद दीन, लोगों दीन में गुलू करने से बचो। फइन्नमा अहलक मन कान क़ब्लकुम अल गुलू फिद दीन, इसलिए कि आपसे पहले जो लोग हलाक हुए हैं, उनकी जो बर्बाद हुए हैं, उनके बर्बादी की वजह दीन में गुलू करना है। जो लोग पहले बर्बाद हुए हलाक हुए हैं वो दीन में गुलू की वजह से, लिहाजा तुम दीन में गुलू मत करो। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को ये नसीहत की, और उनकी उम्मत में से आज कितने लोग हैं जो दीन में गुलू कर रहे हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत पर शख्सियत में गुलू करते हैं। आज तक मुसलमानों की एक बहुत बड़ी तादाद ऐसी हैं जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुर्दा मानती नहीं है, जो यकीन करती नहीं कि नबी की वफात हुई है, नबी का इंतकाल हुआ है। तकरीबन बड़े बड़े उलमा इकराम मुफस्सरीन भी हैं, बड़ी बड़ी किताब हदीस की किताबें लिखने वाले हैं, अपनी कौम के बड़े मकाम मर्तबे पर फायज लोग हैं, लेकिन आज तक भी वो ये नहीं मानते कि नबी का इंतकाल हुआ है। वो कहते हैं नबी पर्दा कर गए, नबी पर्दा कर गए, कहाँ है नबी, नबी पर्दा कर गए, नबी का इंतकाल नहीं हुआ, नबी का इंतकाल नहीं हुआ। उम्र कितनी है नबी की, कहते हैं 63 साल। इंतकाल नहीं हुआ तो 63 साल कैसे, 1400 साल होना चाहिए था। जिसके जिसका इंतकाल नहीं हुआ होता है उसकी उम्र तो बढ़ते रहती है, जिंदा इंसान की उम्र बढ़ती है। लोग कहते हैं नबी कब्र में ऐसे जिंदा हैं जैसे दुनिया में जिंदा थे, जैसे दुनिया में जिंदा थे, जबकि दुनिया की जिंदगी और बरजख की जिंदगी, हमने अपनी दुनिया की जिंदगी देखी है हम जानते हैं, बरजख की जिंदगी किसने देखी है, किसे पता है वहाँ की जिंदगी कैसे होती है। कैसे ये उलमा कहते हैं कि वो कब्र में ऐसे जिंदा हैं जैसे दुनिया में जिंदा थे, किसने देखा है नबी को जाकर उस हालत में। तो ये इसको कहते हैं गुलू करना, मोहब्बत में गुलू। लोग नबी से नफरत नहीं करते हैं, मोहब्बत करते हैं, लेकिन मोहब्बत में इतना आगे बढ़ जाते हैं, इतना आगे बढ़ जाते हैं कि फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फिर इंसान भी नहीं मानते, वो ये भी नहीं मानते कि वो इंसान है, वो समझते हैं कि हम इंसान हैं, हम इंसान हैं, हमारी आंखों में कमज़ोरी, कान में कमज़ोरी, ज़ुबान में कमज़ोरी, अखलाक में कमज़ोरी, आदात में कमज़ोरी, हम इंसान हैं, तो भला नबी इंसान कैसे हो सकते हैं। हम अपने आप को देख रहे हैं कि हम इतने गुनहगार हैं, इतनी कोताहियाँ, इतनी कमियाँ हमारे अंदर हैं, तो अगर हमने नबी को इंसान मान लिया तो इसका मतलब नबी के अंदर भी ये कोताही और ये खराबियाँ होंगी। ये सोच कर वो नबी को इंसान या बशर के दायरे से निकाल कर नूरी मखलूक बना देते हैं और कहते हैं नबी नूरी मखलूक हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने नबी सल्लम को नूर से पैदा किया। क्यों नूरी मखलूक मानते हैं, इसलिए कि नूर से पैदा होने वाले फरिश्ते होते हैं और फरिश्ते कोई गलती नहीं करते, फरिश्ते मुकम्मल पाक होते हैं और हमारे नबी मुकम्मल पाक हैं, लिहाजा वो बशर नहीं हो सकते, वो फरिश्ते, वो नूरी मखलूक हो सकते हैं। जब अल्लाह तबारक व तआला ने वाज़ह कर दिया कि मोहम्मद बिन अब्दुल्ला बिन अब्दुल मुत्तलिब, ये मोहम्मद आमिना के बेटे हैं, अब्दुल्ला के बेटे हैं, मक्का में पैदा हुए हैं, ये तो नस्ल बता दी गई है ना। जिब्रील अलैहिस्सलाम की माँ का नाम क्या है, उनके वालिद का नाम क्या है, नहीं मालूम। कैसे अल्लाह ने पैदा किया जब उनके बाप बेटे का ये सिलसिला ही नहीं है वहाँ पर, जबकि जो यहाँ हैं, तो ये बड़ा फ़र्क है इसके अंदर कि फरिश्ते नूर से पैदा किए जाते हैं, उनमें इंसानों की तरह ऐसी नस्लें नहीं होती हैं। ये नस्लों का जो सिलसिला है वो इंसानों का है, वो इंसानों का है, लिहाजा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बशर न कहना ये नबी की तौहीन है, नबी की तारीफ नहीं है। जैसे किसी इंसान को जो बस ऐसे मामूली आदमी हो वो कहते कि आप साइंसदान हो,
तो लोग मजाक उड़ाएंगे उनका, लोग उसका मजाक उड़ाएंगे, यहाँ तारीफ नहीं होगी। कोई भी आकर किसी को कहे कि आज ये बड़ा डॉक्टर साहब है, ये डॉक्टर साहब है, तो सुनने वाले सारे लोग हंसने लगेंगे, मजाक उड़ाएंगे। वो मजाक का मसला बन जाएगा उसके लिए, उसकी तारीफ नहीं होगी। तो ऐसे ही जब लोग कहते हैं कि नबी बशर नहीं है, तो वो नबी का मजाक उड़ाते हैं, वो नबी का मजाक उड़ाते हैं, क्योंकि जिसका जो मकाम है उसको उसके मकाम से हटा देना ये गुलूफिद्दीन है, ये गुलूफिद्दीन है। इसी तरह दीन में गुलू, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इय्याकुम वल गुलूफिद्दीन, दीन में गुलू करने से बचो, फइन्नमा अहलक मन कान क़ब्लकुम अल गुलूफिद्दीन। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने एक मरतबा आपके घर पे तीन लोग आए थे, आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा या उम्महातुल मोमिनीन में से कोई मौजूद थे, उन्होंने नबी की ज़िंदगी के बारे में सवाल किया कि आपकी ज़िंदगी कैसे थी। तो लोगों ने तो उम्महातुल मोमिनीन ने नबी की ज़िंदगी के बारे में बता दिया, तो उन लोगों को ऐसा लगा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौम की इतनी खिदमत करते हैं, फिर इतनी इबादत करते हैं, तो उनके मुकाबले में हम तो बहुत कमतर हैं, हमें और ज़्यादा इबादत करना चाहिए, हमारी इबादत उनकी इबादत से बहुत कम है, लिहाजा हमें और ज़्यादा इबादत करना चाहिए। तो उनमें से एक ने कहा कि मैं सारी ज़िंदगी हर रात जागता रहूँगा, क़यामुल लैल करता रहूँगा। दूसरे ने कहा मैं हमेशा रोज़े से रहूँगा। तीसरे ने कहा मैं कभी औरतों से निकाह नहीं करूँगा, बगैर निकाह के रहूँगा। क्यों करेंगे ऐसा? बगैर निकाह के रहेंगे ताकि इबादत में ज़्यादा सर्फ हो। दिन भर रोज़ा क्यों रहेंगे? ताकि इबादत में रहें। रात भर क़याम क्यों करेंगे? ताकि इबादत में रहें, इबादत ज़्यादा से ज़्यादा हो। ये चले गए। बाद में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब घर पहुँचे हैं तो वाकया बताया गया कि तीन लोग आए थे, उन्होंने ऐसी ऐसी बातें कही। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें बुलाया और उनसे कहा कि अम्मा आना फ़अकूमू व अरकुदू व असूमू व उफ्तिरू व अतज़व्वजुन निसा फ़मन रक़िबा अन सुन्नती फ़लैसा मिन्नी। देखिए मैं इबादत कैसे करता हूँ, मैं रात में जागता भी हूँ, सोता भी हूँ, दिन में रोज़ा रखता भी हूँ, बगैर रोज़े के भी रहता हूँ, औरतों से निकाह भी करता हूँ। फ़मन रक़िबा अन सुन्नती फ़लैसा मिन्नी, ये मेरी सुन्नत है, ये मेरा तरीक़ा है, रात में थोड़ी सी इबादत करना, फिर आराम करना, दिन में कभी कभी रोज़ा रखना, कभी बगैर रोज़े के रहना, औरतों से निकाह करना, ये मेरी सुन्नत है। फ़मन रक़िबा अन सुन्नती फ़लैसा मिन्नी, जो मेरी सुन्नत से एराज़ करेगा वो मुझ में से नहीं है। अब ये जो काम करना चाह रहे थे ये गुलू था, ये जो काम करना चाह रहे थे ये गुलू था, वरना कोई ये कह सकता था ठीक है अच्छी बात है, आप रोज़ाना रोज़ा रखना चाह रहे हो बहुत अच्छी बात है। नबी ने कहा नहीं, ये अच्छी बात नहीं है, इसको अच्छी बात नहीं कहते। हम जैसे यौमुल खमीस को रोज़ा रखते हैं, यौमुल इस्नैन को रोज़ा रखते हैं, हफ्ते के बकिया अय्याम बगैर रोज़े के रहते हैं, आप भी वैसे ही रहो। आप ये न समझो कि यौमुल इस्नैन को, यौमुल सलासा को, यौमुल अरबिया को, यौमुल जुमा को, यौमुल अहद, यौमुल सब्त को, तमाम पूरा हफ्ता हम रोज़ा रखेंगे, ये कमाल नहीं होगा। कमाल उस वक्त होगा जब आप नबी की सुन्नत की पैरवी करोगे, उसमें कमाल है। यानी जैसे बताया गया है वैसे मानने में कमाल है, उससे ज़्यादा करने में कमाल नहीं है। तो नबी को जो मकाम दिया गया है उस मकाम पर रखने में कमाल है, उनको उस मकाम से बढ़ाने में कमाल नहीं है। जैसे वजू करते हुए भी बाद मर्तबा वजू में भी लोग गुलू करने लगते हैं, और ऐसे ऐसी दुआएं, कुल्ली करते वक्त में ये दुआ पढ़िए, नाक साफ करते वक्त में वो दुआ पढ़िए, चेहरा धोते हुए ये दुआ पढ़िए, हाथ धोते हुए ये दुआ पढ़िए, सर का मसाज करते हैं ये दुआ पढ़िए, पैर धोना है वो दुआ पढ़िए, कहाँ है ये दुआ? क्यों गलत है दुआ में? दुआ में कुछ गलतियां हैं? दुआ मांगने से अल्लाह ने मना किया है? क्या नबी ने मना किया है? दुआएं तो करना चाहिए,
अल्लाह हुक्म देता है दुआएं करने का, नबी को दुआएं करने की आदत थी, हम ये दुआएं कर रहे हैं, कुल्ली करते हमने दुआ कर दी तो क्या गलत किया? सरका मसा करते हुए हमने अल्लाह से दुआ मांग ली तो क्या हुआ, क्यों गलत हुआ? गलत हुआ, आपने दुआ मांगी बिल्कुल सही है, मगर ये दुआ गलत हो गई, ये आपकी दुआ भी मकबूल नहीं, आपका ये अमल मकबूल नहीं है। क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वजू से पहले हमें बिस्मिल्लाह सिखाया और वजू के बाद अल्लाहुम्मा जअलनी मिनत तव्वाबीन व जअलनी मिनल मुततहिरीन ये दुआ सिखा दी। इसके और इसके बीच में जब हम आज़ाद धोते हैं, इस दरमियान नबी ने हमें कोई दुआ नहीं दी है, लिहाजा आप खामखा बहुत ज़्यादा इबादत करने के चक्कर में ये जो हरकत कर रहे हो ये गुलूफिद्दीन है, ये गुलूफिद्दीन है, और ये गुलूफिद्दीन आपको तबाह कर देगा। इसी तरह काबे का तवाफ़ करते हैं तो कहते हैं पहले चक्कर की ये दुआ, दूसरे चक्कर की ये दुआ, तीसरे चक्कर की ये दुआ, चौथे चक्कर की ये दुआ, हर चक्कर की दुआएं बाकायदा बड़ी बड़ी किताबें लेके पढ़ते रहते हैं, पढ़ने नहीं आता, देखते रहते हैं, दिखाई देता नहीं, इसको उसको धक्का मारते हैं, पढ़ते रहते हैं, और अगर चक्कर ख़त्म हो जाए, दुआ ख़त्म ना हो तो ब्रेक मार लेते हैं, जिसकी वजह से तवाफ़ करने वालों को तकलीफ, पीछे वाला धक्के मारते रहते हैं उनको, ये सबका रास्ता जाम क्यों रहते हैं कि नहीं हमारी दुआ मुकम्मल नहीं हुई, कहाँ से लाई अपनी ये दुआ? अल्लाह से हम दुआ कर रहे हैं, काबे के सामने दुआ कबूल होती है, बिल्कुल सही है, लेकिन ये जो हर चक्कर की दुआएं आपने बना रखी हैं ये नबी का तरीक़ा नहीं है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हजरत असवद के करीब आते थे अल्लाह अकबर कहते थे, आगे निकलते थे, जब रुकन यमानी के पास पहुँचते थे तो वहाँ से हजरत असवद के दरमियान तक इस दरमियान में चलते चलते आप कहते थे रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना व क़िना अज़ाबन्नार, बस बाकी आपको जो मांगना है आप मांगते चले जाएं, जो पढ़ना है पढ़ते चले जाएं, बात करना है बात कीजिए। ये खास जो दुआएं आपने बना रखी हैं ये दुआएं नहीं हैं, इसको कहते हैं गुलूफिद्दीन, इसको कहते हैं गुलूफिद्दीन। आपने फरमाया दीन में गुलू मत करो, और अपनी शख्सियत के बारे में भी आपने लोगों को नसीहत की थी कि ला तुतरूनी कमा अतरतिन नसारा ईसा इब्न मरियम फइन्नमा अना अब्दुल्लाह व रसूलुहु, तुम मुझे हद से न बढ़ाओ, मेरी मोहब्बत में तुम मुझे मेरे मकाम से न बढ़ाओ, जैसा कि नसारा ने, ईसाइयों ने, क्रिश्चन ने ईसा अलैहिस्सलाम की मोहब्बत में उन्हें हद से बढ़ा दिया, उन्हें खुदा के दर्जे तक पहुंचा दिया। तो आपने कहा फइन्नमा अना अब्दुल्लाह व रसूलुहु, मैं अल्लाह का बंदा हूँ और उसका रसूल हूँ, आपने वाजे कर दिया मैं अल्लाह का बंदा हूँ और उसका रसूल हूँ, इससे बढ़कर नहीं हूँ, मुझे अल्लाह के मकाम तक ना पहुँचाऊँ जैसे जैसे नसारा ने पहुँचाया था। लेकिन इसके बावजूद भी हम देखते हैं आज कितने मुसलमान हैं नबी को खुदा के मकाम तक पहुँचा देते हैं और कहते हैं कि जो अल्लाह अर्श पर, जो अल्लाह के नाम से था वही मदीने में मुस्तफ़ा के नाम से उतरा है, जैसे ईसाई कहा करते थे कि जो अल्लाह अर्श पर मुस्तवी था वो फ़लस्तीन में ईसा की शक्ल में उतरा है, बस यही चीज़ यहाँ पर भी आ गई। तो अल्लाह ने फरमाया ला तगलु फी दीनिकुम गैर हक वला तत्तबिउ अहवा कौमिन कद ज़ल्लु मिन क़ब्ल, और आपसे पहले जो गुमराह कौमें हुई हैं, अब हमसे पहले जो गुमराह कौमें हैं यहूद है नसारा हैं, लिहाजा इनकी पैरवी मत करो क्योंकि ये खुद भी गुमराह हुई हैं, व अज़ल्लु कसीरन और इन्होंने बहुत से लोगों को गुमराह कर दिया, व अज़ल्लु अन सवाइ सबील और ये सीधे रास्ते से भटक गए हैं, ये भटके हुए लोगों के पीछे न पड़ें, इनके साथ न चलें। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है अल्लाह तबारक व तआला हम सबको दीन में गुलू करने से महफूज रखें, जिस तरह से शरीयत नाजिल हुई है उसी तरह से उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाएं, हर तरह की गुमराहियों से, बिदात व खुराफात से हम सबको महफूज रखें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु।